यहाँ पे लगे हुए हैं खीरे और इनको लगाए हुए 85 दिन हो चुके हैं। इनकी डिटेल्ड ग्रोइंग जर्नी सीडलिंग से लेके हार्वेस्ट तक के बारे में मैंने कंप्लीट वीडियो बना दिया है और ये मेरे यूट्यूब चैनल ऑर्गेनिक ब्लूम इसके पे अपलोड कर दिया है। यदि आप गार्डनिंग पसंद करते हैं या ऑर्गेनिक सब्जियां उगाना पसंद करते हैं तो आप मेरे चैनल पर विजिट कर सकते हैं। वहाँ आपको खीरा लगाने से लेके हार्वेस्ट तक की कंप्लीट ग्रोइंग जर्नी देखने को मिल जाएगी। और ये तोड़ लिए हमने सीडलेस खीरे।